कावासाकी की दो बाइक्स जो पसंद के मामले में एंड स्पीड के मामले में बहुत आगे हैं, लेकिन उनको जानने से पहले अगर आप भी राइडर कम्युनिटी से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। और आपके घर में कौन सी बाइक है आप कमेंट में जरूर बता के देना। तो नंबर 1 पे आती है कावासाकी निंजा एस्टुगार। यह सिर्फ बाइक ही नहीं बल्कि रेसिंग ट्रैक का बेताब बादशाह जो अपनी तूफानी रफ्तार और दमदार स्टाइल से किसी का भी दिल जीत सकती है और इसकी मिनिमम स्पीड है 400 किलोमीटर प्रति घंटा से भी ज्यादा। और नंबर 2 पे आता है कावासाकी निंजा एस्टुगार जो अपनी क्लास में एक बेजोड़ बाइक है जो रेस ट्रैक और रोजाना के सफर दोनों के लिए बेहतरीन बाइक है और इसकी मिनिमम स्पीड 300 किलोमीटर प्रति घंटा है।